गुड मॉर्निंग माँ जी। गुड मॉर्निंग बेटा। पर ये क्या? बूढ़ी औरत को देखकर ये रुक जाती है और बोलती है, ये आपके गालों पर क्या हो गया? औरत बोलती है, बेटा वो मैं रास्ते से जा रही थी तो गिर गई। ऐसे ये लड़की बोलती है, पर आप झूठ क्यों बोल रही हो? आपके गालों पर गिरने का तो कोई निशान नहीं दिख रहा है। आपको कोई मारा है क्या? ये बोलते, नहीं नहीं बेटा, मुझे किसी ने नहीं मारा। वैसे में एक लड़की अंदर आने की कोशिश करती है तो वह बूढ़ी औरत उसको रोककर बोलती है, तुम ऐसे कैसे अंदर जा रही हो? वो बोलती है, मुझे ये खाना पहुंचाना है। दरअसल मेरे पति खाना लेकर नहीं गए हैं, तो प्लीज़ आप मुझे अंदर जाने दीजिए, आपको बहुत कृपा होगी। तो वह बूढ़ी औरत बोलती है, अच्छा ठीक है जाओ। वह जाने ही वाली होती है कि पहली औरत रोककर बोलती है, बूढ़ी माँ, आप किसी को भी ऐसे अंदर नहीं जाने दे सकते हैं। इस बैग में खाना के अलावा दूसरा भी कुछ हो सकता है। तो वह बूढ़ी बोली,